now you have the knowledge from OER repository, OER okay, and other legal issues like Creative Commons, open license, copyright, intellectual property. So do you have that knowledge now? So day one, two, day three. इसमें कोई फर्क लग रहा है? थोड़ा सा लग रहा है? थैंक यू. आज इतने ये लास्ट टू डेज फ्रॉम लास्ट टू डेज हम लोगों ने देखा है एक मेटेरियल अभी क्या होता है, हम कैसे उसको डेवलप करें. नाउ आई जस्ट गोइंग टू शो यू द प्रेजेंट प्रैक्टिसेस एंड द बेस्ट प्रैक्टिसेस व्हिच एक्चुअली happening in the present context. Different open university OER repositories are there are 14 open universities in India. Maximum universities mein OER policy hai. Aap logon ke paas bhi jaise OER policy tha, aap logon ko malum nahi tha. Now you have that knowledge that you have OER policy. And you, what you can do with the OER regarding the implementation of this OER policy. आप लोगों का भी ये OER policy ये था आपके पास as document. उसको आप daily practice में कैसे लाओगे? This is the challenges. Now you're little bit prepared. And आपको मैंने जो मैं जानती थी थोड़ा बहुत मैं वो आपको I just transcribed my knowledge to you. Abhi Mati, this is your turn. You have to explore your knowledge on this particular topic. So, aapko agar koi bhi zarurat hai is baare mein, to know anything on this content regarding open access and over here, another thing related to this open platform, so you can contact me after this session also. So, just let me show you which kind of practices we have actually things are happening with this OER repository. So Sunday कल एक पिकल का या एक अब देखने आप चाहते थे. So let's start with the NPTEL. NPTEL हमारे it is maintained and it is followed by the Indian government itself. यहाँ पर जितना resources है, you can see 0.4 billion views होता है, 4 million YouTube subscribers हैं इस पर, 24,000 plus unique courses available हैं इस पर, and programs कौन-कौन सा है आप यहाँ से देख सकते हैं, NPTEL courses सर आपके पास, NPTEL courses हैं, तो यहाँ पर आपको courses मिल जाएंगे, online initiatives. डायरेक्ट नहीं हो रहा, सो ये आपको ये जो पुराना है आर्काइव में
इसके बारे में भी यहाँ पर होता है, आपको सिर्फ इसको देखना है। As it is not working properly, I'm skipping this step. Just this is the site you can browse it, you can search it. Example of the existing OER ecosystem. Definitely मैं आपने पहले बोलूँगी। वो this is from नेताजी सुभाष चंद्र यूनिवर्सिटी। नेताजी सुभाष चंद्र यूनिवर्सिटी, this is our home page. This is our home page. And from this home page, you can see that OER repository is there. A link of OER repository is there. This one. And this link is embedded with our user manual. Then NSOU OER repository page itself, and then other repositories page. So that you can have the knowledge in one place. कहाँ कहाँ OER materials मिलता है? So these are the other links which are not related to the NSOU OER repository. Actually NSOU OER repository इसमें जो होता है हम लोगों का ये dedicated to the institution, ये institutional OER repository होता है. Institutional जो institution के आपके जो excellence है for each and every program, each and every courses and आपका जो खुद का application होता है for each and every faculties, that should go to this repository. यहाँ पर रहना चाहिए। मैंने आपको एकदम पहले दिन जो बोला था open access में, open access journal में मैंने दो path दिखाए थे वहाँ पर। One was main path and another one is gold path. Gold path is for the publisher, जिसके बारे में हम लोग कल बात कर रहे थे कि हर कोई publisher open access publication नहीं करता है। जो open access publish करता है वो लोग बहुत ज़्यादा नहीं है अभी तक, but हम लोगों ने देखा एज पर द डायरेक्टरी ऑफ ओपन एक्सेस जर्नल मोर देन 12,000 पब्लिशर्स वर देयर हु आर एक्चुअली पब्लिशिंग ऑल द आर्टिकल्स अंडर द ओपन लाइसेंस सिस्टम एंड अपार्ट फ्रॉम दैट वी हैव अनदर काइंड ऑफ पब्लिशर हु आर एक्चुअली टेकिंग द हाइब्रिड मॉडल. वन इज फॉर द बिजनेस और प्रॉफिट मेकिंग और मनी मेकिंग बिजनेस. टू विद द टैक्स दे आर एक्चुअली फैसिलिटी 10% or 20% of publication as under the open access publication. So this is the general scenario. But in case of gold green path, it is all about the gold path. In case of green path, this is the place actually, the institutional digital repository, a place where a faculty or a content contributor, they must have to submit their pre-print version of their first publication, because we are spending university's time, we are spending university's money. हम लोग हमारे university के time से time निकल के हम लोग paper लिखते हैं, है कि नहीं? और university जो हम लोगों को हमारे जो salary देते हैं, उन salary से हम लोग electricity use करते हैं, computer use करते हैं, नेट और ऐसा बढ़ते हैं ना सर. सो वी आर स्पेंडिंग यूनिवर्सिटीज मनी एंड यूनिवर्सिटीज टाइम. सो द फर्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी कम्स टू द यूनिवर्सिटी एंड फर्स्ट राइट टू गोज टू द यूनिवर्सिटी. सो आपको ये जो हम लोग ऑथर एजेंडा या क्रिएटिव कॉमन्स का जो एग्रीमेंट हम लोग साइन करते हैं पब्लिशर से, वो लोग लिख के देते हैं 6 months ऑफ एम्बार्गो पीरियड और 2 years ऑफ एम्बार्गो पीरियड. इट मीन्स after 6 months or after 2 months or after giving the stipulated time, you are going to share your document with the university. It should not be like that. It should be like the pre-print before publication. A draft copy should submit it to your institutional repository, because first rights goes to the university. There are lots of challenges and this. There are lots of controversies and arguments on this philosophy. But the philosophy is this. तो आप लोग अगर कुछ बनाएंगे घर में तो घर के लोगों को ही तो पहले खिलाएंगे. तो हम लोग क्या कर देते हैं, बाहर से लाभ करने के लिए देते हैं, वो नहीं चाहिए. सो इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरी इज अ डेडिकेटेड प्लेस वेर अ फैकल्टी दे हैव टू पब्लिश एंड दे हैव टू सबमिट देयर डिस्कशन थॉट एंड रिसर्च वर्क फॉर द पब्लिक, फॉर देयर ओन क्वेरी, for the institution, for the students and learners and other academicians themselves.
In university, you are a researcher. Our post is assistant professor, associate professor, and faculty. But basically, from the core of our heart, we are the researcher. I have been informed. रिसर्च करेंगे तभी हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। आप लोगों ने जो जो पढ़ा है आपके ग्रेजुएशन में या मास्टर डिग्री में, those are the needs. And आप जो पढ़ा रहे हो स्टूडेंट्स को, that is your information, your analysis. आप लोगों ने पढ़ के अपना एक्सपीरियंस से उसको एनालिसिस करके फिर वो बात दे रहे स्टूडेंट्स को, isn't it? तो प्रीवियस वाला नहीं चाहिए, जो नेशनल थॉट है, जब अभी तक भी हुआ है, वो वाला चाहिए. दिस इज द प्लेस. जस्ट बाय क्लिकिंग ऑन दिस रिपोजिटरी साइट, एज यू ऑल नो दैट ओपन यूनिवर्सिटीज आईटी सिस्टम इज नॉट दैट मच स्ट्रेंथन एनाफ और नॉट दैट मच इवन इन यूनिवर्सिटी सिस्टम, इन एनी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी सिस्टम देयर इज अ लैकुना ऑफ अ स्ट्रांग आईटी डिपार्टमेंट. Who can hold their own website, who can maintain their own website. Just they are just using or they are the first level user. They are not the developer. Computer science ke sir, teen tarike ke user hota hai na computer mein. Malum nahi? I don't know ma'am. User kitne tarike ka hota hai computer mein? आपका कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से तो कि तीन तरीके के यूजर होते हैं ना. नंबर वन इज द दे आर द एंड यूजर लाइक अस, हम लोग यूज करते हैं द एंड यूजर एंड देन द डेवलपर, वो जो उसको डेवलप करता है. एंड वन इज सुपर यूजर, वो आर एक्चुअली डीलिंग विद द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द एंटायर computation technology and other related software dependencies and languages. So we all are not supervisor. Someone is developer, some are, and rest are all are end user. Like me, I am the end user. Main use kar sakta hoon, agar zyada kuch kaam nahi kar sakta. But those who have the knowledge on the JavaScript and Python and PHP like that, they can build their own program. Message just edit kar paate ho. Thoda bahut apna knowledge. So this is the general actually. तो हम लोग जब कोई भी सिस्टम यूज करते हैं तो उसका दो इंटरफेस होता है. एक तो यूज करने वाला पार्ट होता है जो एंड यूजर के लिए है और बैकएंड में काम करता है उसको कैसे हम मेंटेन करेंगे, उसको कैसे हम. तो यूनिवर्सिटी सिस्टम में वो वाला आईटी सिस्टम नहीं होता है, आईटी डिपार्टमेंट नहीं होता है. तो दिस इज द मेन प्रॉब्लम. So we have to depend on the third party. In my university it is also that. We are actually rented a place in the way for the cloud hosting. A third party software company, they are maintaining all the system. But main kya karti hu, main monitor karti hu, as well as jo subject specific hai, jo digital repository ka specificity hai, that is structure. डेटाबेस का जो स्ट्रक्चर है वो डेटाबेस का स्ट्रक्चर मैं मेंटेन करके देती हूँ सो दैट दे कैन इंप्लाई दैट. बिकॉज द रिक्वायरमेंट ऑफ द सब्जेक्ट, द रिक्वायरमेंट ऑफ द रिपोजिटरी ओनली यू ओनली कैन नो द थिंग. कहाँ पर जाएगा जर्नल और कहाँ पर टेक्स्ट बुक आएगा, कहाँ पर रेफरेंस आएगा, कहाँ वीडियो टेक्स्ट, यू द पर्सन, यू द बॉस ऑफ योर ओन सब्जेक्ट दैट यू विल डिसाइड. यू हैव टू जस्ट सजेस्ट दैट एंड दे विल इंप्लीमेंट बिकॉज वी आर नॉट ऑल फ्रॉम कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड. Computer is a tool. We have to use the computer in our day-to-day life to for the teaching learning, to conduct the teaching learning process. This is the main thing. It's okay. So, OER repository, हम सब अभी जो all over the India है, four open university has their own OER repository. NSOU, Uttarakhand Open University, Odisha State Open University, and I forgot the fourth name. Apart from that, Bangladesh Open University, they have their own repository. Even Brow, they have their own policy. Tamil Nadu Open University have their own policy. Each and everyone has their own OER policy, but in implementation stage, it's actually all the lacuna lies in between implementation stage.
हम लोग तो बहुत बड़े बड़े बात बोल देते हैं मगर उसको करते नहीं हैं। जब तक करेंगे नहीं, जब तक प्रैक्टिकली उसको यूज नहीं करेंगे तब तक नहीं। तो नाउ यू हैव द कॉन्टेंट, यू हैव द नॉलेज हाउ टू क्रिएट अ कॉन्टेंट टू बी अ कॉन्टेंट। कैसे वीयर कंटेंट को यूज करके हम लोग वीयर कंटेंट बनाए ये हमको बताया कि मिक्स रॉ मटेरियल हमारे हम जनरेट कर सकते हैं। सो वो रॉ मटेरियल को लेके क्या करना है, हाउ के विजुअल्स और उसको यूज कैसे करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यूज होगा अपना ही यूनिवर्सिटी, अपना ही यूनिवर्सिटी के लोग पहले यूज करते हैं। वही जब यूनिवर्सिटी के बाकी सब कॉलेज उसको देखेंगे, उसको साइड करेंगे, उसके बाद वो तो 24/7 क्लाउड में रहेगा। तो इट इज एक्सेसिबल, डाउनलोडेबल एंड एडिटेबल फ्रॉम ऑल ओवर वर्ल्ड, ये कर सकते हैं। तो हम लोग सेग्रीगेट करके देखना है। सो दिस इज द मेन पेज ऑफ एनएसओ रिपोजिटरी, देयर यू कैन सी दिस इज द मेन बटन दैट इज फॉर द एनएसओ इंपॉर्टेंट पार्ट। This area is only, but this is also a search bar. I have actually added two search bar, number one is this and another one is this. You can see I have made it with the help of the Google custom search engine. Google custom search engine also is a meta search engine. Even you can install it or you can enable it in your laptop also. आप सभी लोग कुछ कुछ रिसोर्स में सोर्स में बार बार जाते हो अपना जो रिसोर्स लेने के लिए, है ना, देखने के लिए। कुछ भी हो सकता है, जो वेबसाइट में जाते हो वो 5, 6, 7, 8 या 10, 12 ऐसे जो वेबसाइट होता है उसको एक साथ करके ये कस्टम सर्च इंजन का जो बार है वो कस्टम आप खुद क्रिएट कर सकते हो। उसको जस्ट टाइप व्हेन यू आर गूगल दैट हाउ टू क्रिएट गूगल कस्टम सर्च इंजन, it will enable your Google account to create a custom search engine. अब क्या कर सकते हो, you can add more than 10-12 websites address with the proper link in this site. Then with the help of the single bar, single search bar, it means a single window search service. ये single bar से यहाँ पर अगर type करोगे तो ये वाला जो result आएगा वो बाकी सब रिसोर्स को सब वेबसाइट में ढूंढ के उसका रिजल्ट करेगा। तो मैंने यहाँ ना आप लोगों के पास जो मैंने हैंडआउट भेजा है उसमें देखना हुई है कुछ भी लेके अलग से मैंने 5 या 6 वो ये कुछ भी लेके लिंक्स दिए हैं, वही लिंक्स यहाँ पर रखा हुआ है। वो मैंने यहाँ करके मैंने नहीं बनाया उसको, मैंने वहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट किया है। सॉरी यहाँ पर यहाँ से कॉपी करके ऊपर दे दिया कि सच आधा रूम ये रिपोजिटरी एनएसओयू में ढूंढो। आप एनएसओयू में मिल जाए तो अच्छा है, अगर नहीं मिलता है सो यू कैन हैव द ऑप्शन टू सर्च अदर रिपोजिटरीज आल्सो विद द हेल्प ऑफ अ सिंगल सर्च बार। सो यहाँ पर अगर आप देखोगे बाय क्लिकिंग दिस पेज जस्ट सी नॉट ओनली दोस resources. A user can search open material, courses, textbooks, open images, open videos. यहाँ पर ये university का नहीं है, इसके green part देख रखा है। Options क्या क्या है पहले तो देखिए, यहाँ पर अगर मैं ये पेज को scroll down करती हूँ so these are the materials that is already downloaded in our ये रिपोजिटरी में है। अगर मैं इसमें किसी एक में क्लिक करती हूँ तो ये जाके रिट्राइव कर रहा है ये वाला। हियर यू कैन डाउनलोड द एंटायर मटेरियल विद ऑप्शन। अब देखिए हाउ इट इज सो सिक्योर बिकॉज इट हैज इट्स ओन यूआरएल। सो परमानेंस से मिलता है डिजिटल रिपोजिटरी से परमानेंस से मिलता है। अगर वेब पे रहता है एक हम लोगों को वेब रेफरेंस करने
क्यों? बिकॉज उस डेट में उस टाइम ही वो था वहां पर. सो सच काइंड ऑफ वैलिडेशन दैट मींस मगर क्योंकि वो बाद में नहीं भी रह सकता है. हम लोगों को ढूंढने में भी नहीं मिलता, पेज नॉट फाउंड दिखाता है और 404 नॉट फाउंड दिखाता है. एरर. अगर ऐसा ही होता है कि होता है उसका परमानेंट सर्वर नहीं रहेगा. परमानेंसी के लिए ये हैंडल नंबर बहुत ज्यादा जरूरी है. Thank you.
क्या करते हैं वो लोग उसको स्कैन करके उसको जो वो जो जेपीजी फॉर्मेट है उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके देता है, बिकॉज कंप्यूटर को वो समझ में नहीं आता वो फोटो है कि क्या है, उसको बोला है ये फॉर्मेट करके तो वो फॉर्मेट करके देता है, लगता है पीडीएफ मगर नहीं। जो इवेलो के सारी मटेरियल के लिए के साथ हुआ था, सर्वर है
तो कम्युनिटी कनेक्शन में क्या होता है, देखिए आप ये एजुकेशनल मटेरियल बोल के हमने यहाँ पर रखा है, देखिए दिस आर द लीक्स, सारे के सारे एजुकेशनल मटेरियल लीक होते हैं हमारी यूनिवर्सिटीज में, तो ये एजुकेशनल मटेरियल में आएंगे तो यहाँ पर देखिए सेग्रीगेट किया गया है, ये एक तो है नॉन प्रिंट मटेरियल और एक प्रिंट मटेरियल, प्रिंट एंड नॉन प्रिंट। एक्चुअली ये डिजिटल मटेरियल होता तो अच्छा होता इसका नॉमेनक्लेचर, मगर एज दिस वर्ड इज नॉट दैट मच पॉपुलर फर्स्ट एंड इट हैज इट्स ओन फियर, डिजिटल बोलने से हम कुछ किसी किसी को बुखार आ जाता है, तो इसलिए नॉन प्रिंट रखा जो प्रिंट होगा, क्योंकि हम लोगों को उस जगह में भी हमारे स्टूडेंट्स होते हैं दे बिलोंग्स टू द रियल मार्जिनलाइज्ड एरिया, जहाँ पर मैं कभी कभी इंस्पेक्शन में जाती हूँ तो जहाँ पर सुबह 5 बजे का एक बस है वही बस घूमने फिर लौट के आता है शाम के 5 बजे, तो वो वाला एक्सेस हमको चाहिए। और ये जो मैं बोल रही हूँ कि पूरा का पूरा डिजिटाइज होना चाहिए, इसका अवेलेबिलिटी ऑफ दिस फाइल्स एंड फोल्डर्स जो ये पीडीएफ में आता है, जो वीडियो आता है, उसको हम लोग ऐसे फॉर्मेट में कन्वर्ट करते हैं जो लो बैंडविड्थ में भी हो सके, लो बैंडविड्थ में भी वो एक्सेस हो, बहुत कम इंटरनेट पोर इंटरनेट कनेक्टिविटी में भी वो डाउनलोड हो पाए और एक्सेसिबल रहे, उस फॉर्मेट में हमको उसको कन्वर्ट करना पड़ता है, नहीं तो वो एक्सेसिबल नहीं रहता है, अगर एक्सेसिबल ही नहीं रहा तो उसके यूज क्या हो। बिकॉज मैंने आपको कल जो प्रीवियस स्लाइड में दिखा कल एक परसों दिखा था कि डॉट पीएनजी स्टैक ये सब दिस आर द ओपन फॉर्म्स, उसमें हम लोगों को कन्वर्ट करना पड़ता है, सो आप लोग पीडीएफ में दोगे मगर उसको हमको कन्वर्ट करके फिर उसको कंप्रेस करके फिर देना पड़ेगा। जस्ट सी हियर नॉन प्रिंट मटेरियल में यहाँ पर हम लोग ने स्कूल वाइज रखा है, स्कूल वाइज रखा है, स्कूल ऑफ एजुकेशन प्रोफेशनल स्टडीज वोकेशनल स्टडीज ऐसे नहीं, तो यहाँ पर जैसे मान लो वोकेशनल स्टडीज में ये वाला हमारे डायरेक्ट कोर्स नहीं होता है, वो डिप्लोमा कोर्स वगैरह ऐसा होता है, सर्टिफिकेट कोर्स डिप्लोमा कोर्स, तो उसमें यहाँ पर देखिए जो मैंने आपको कल बोला था आइटम टाइप्स सेग्रीगेट करके रखना है, क्योंकि ये ऑडियो विजुअल रिसोर्सेस होता है, वीडियो ट्यूटोरियल्स, देन रिकॉर्डेड सेमिनार्स एंड कॉन्फ्रेंसेस एंडाउमेंट, जैसे मान लो यहाँ पर ये रिकॉर्ड हो रहा है हमारे वहाँ भी रिकॉर्ड होता है और हम लोग उसको अपलोड कर देते हैं कि बाद में अगर किसी को इसको जरूरत पड़े तो दे कैन हैव द नॉलेज ऑफ दैट। एंड देन वेबिनार्स, हम लोगों का वेबिनार्स होता है तो वेबिनार्स का भी रिकॉर्डिंग रहता है, तो सुन के चलिए आप कहीं कुछ भी प्लेटफॉर्म यूज करो उसका रिकॉर्डिंग रहता है, तो इसमें हम लोग वेबिनार्स लेते हैं, बिकॉज अभी सेमिनार तो बहुत कम ही हो रहा है, वेबिनार ही ज़्यादा हो रहा है। अभी ऑडियो वीडियो बिजनेस मटेरियल में जाएंगे तो यहाँ पर मिलेगा हेवी लेक्चर्स, और ये दो अलग अलग वोकेशनल कोर्सेस हैं, उसमें मल्टीमीडिया ग्राफिक्स एनिमेशन यहाँ पर सब कुछ वहाँ पर होता है। देखिए इतना सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, सपोज ये टेलरिंग एंड ड्रेस डिजाइन इट एंड वोकेशनल कोर्स है, यहाँ पे हम लोग ये सब सारे वीडियोस हैं और वीडियोस के साइज भी हम लोगों ने दे दिया है, सो दैट दे कैन हैव द स्पेस टू डाउनलोड एंड दे कैन हैव द इंटरनेट कैपेसिटी टू डाउनलोड। वीडियो में चलाने के लिए मेरे को टाइम लगेगा, तो ऐसे करके हम जो ये डिपोजिटरी तैयार होता है एंड इसमें सेग्रीगेशन देखिए रिकॉर्डेड सेमिनार वेबिनार फिर इसके सब्जेक्ट के हिसाब से हर एक सब्जेक्ट में ये नॉन प्रिंट मटेरियल होता है, और अगर हम लोग प्रिंट मटेरियल के पास जाए तो देखिए क्या क्या है, प्रिंट मटेरियल में लेसन्स है और एडिटेड वॉल्यूम, हम लोग बहुत सारे सेमिनार्स पहले करते थे ना, मैं ओपन यूनिवर्सिटी में ज्वाइन करने के बाद मैंने ये देखा है, यहाँ पर ट्रेंड देखा है, ये ट्रेंड क्या है कि सेमिनार करते हैं पेपर्स मांगते हैं उसको थोड़ा सा प्रूफ प्रूफ करके
कॉन्फ्रेंस की, मगर मैंने देखा, यहाँ पर अलग भी हो सकता है, ज्यादातर ओपन यूनिवर्सिटीज में कभी या तो कहीं भी यूनिवर्सिटीज नॉट ओनली ओपन यूनिवर्सिटीज जो पेपर आते हैं उसको प्रूफ को चेक करके स्पेलिंग उससे कह के नहीं ग्राफिक लेटर है कि नहीं करके दे देते हैं. दैट इज नॉट एडिटिंग, दैट इज प्रूफ चेक. प्रूफ चेक कर रहा है वो तो एडिटर नहीं, एडिटर को तो सब्जेक्ट स्पेसिफिक कंट्रीब्यूटर के पास जाना चाहिए. एडिटिंग के लिए वांटेड स्पेशलिस्ट के जाना के पास जाना चाहिए, नहीं तो जो कॉन्वेंट है वो सब कर देते हैं. सॉरी मैंने आप लोगों के लिए बोला, मैंने आप लोगों के लिए नहीं मेरे लिए भी बोला है, ये सबका दिस इज द प्रेजेंट प्रैक्टिस ऑफ दिस टीचिंग फ्रेटर्निटी. हम लोग खुद को बहुत चला समझते हैं, एक्चुअली नो वो होता है ना रैबिट तो होल के अंदर घुस जाता है अपने आप को, मुझे सोचते हैं मुझको कोई नहीं देख रहा है. We teachers work like that. हम लोग rephrasing, paraphrasing, synonym, antonym सब use कर लेते हैं और दिमाग को उतरना टाइम अगर उसमें दोगे उस टाइम ही ओरिजिनल राइट अप निकल जाएगा अगर सोचते हो तो कोई पहले. सो दिस इज द प्रिंट मेटेरियल्स और आपने देखा सारे के सारे स्पीकर प्रिंट मेटेरियल यहाँ पर है. देखिए दिस इज फ्रॉम माय सब्जेक्ट MSW हमारे कॉमन सोशल वर्क के. यहाँ पर देखिए दिस इज द एक्चुअल थिंग आई जस्ट लाइक टू शो यू दैट द सेग्रीगेशन सेग्रीगेशन और क्लासिफिकेशन ऑफ द आइटम टाइप्स कि कहीं भी कोई यूजर को प्रॉब्लम ना हो कि ये है क्या. मैंने आपको कल बोला था अगर इंडेक्सिंग अच्छा होगा तो रिट्राई में लग जाएगा. तो इंडेक्सिंग के लिए ये सेग्रीगेशन और एलोकेशन ऑफ द स्पेस एंड डिक्लेरेशन ऑफ द स्पेस इज वेरी मच नेसेसरी. तो यहाँ पर देखिए इंस्टीट्यूशनल रिसोर्स, ये इंस्टीट्यूशनल रिसोर्स में क्या क्या आता है. देन लर्निंग रिसोर्सेज रिसर्च मेटेरियल, हमारे जो जैसे मास्टर डिग्री में डिसर्टेशन होते हैं डिसर्टेशन भी होते हैं हमारे, तो हम लोग वहाँ पर रिसर्च मेटेरियल भी डालते हैं या हम लोग उसको जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट होते हैं वो स्टूडेंट्स है ये यूनिवर्सिटी के और हमारे जो रिसर्च आर्टिकल होते हैं उसको हम डालते हैं पब्लिकेशन. लर्निंग रिसोर्स में देखिए दिस वन सेल्फ डायरेक्टेड साइंटिफिक कुछ यहाँ पर रखा हुआ है. देन लैंग्वेज प्रैक्टिस एसेट सिलेबस वो ये अध्ययन में सब आता है, ये सब आता है. असेसमेंट के पेपर भी आते हैं, क्वेश्चन भी आते हैं, लैंग्वेज प्रैक्टिस आता है. सिर्फ ये एसएलएम इज अ पार्ट ऑफ आवर पेडागॉजी. एसएलएम सब कुछ नहीं होता है, एसएलएम के ऊपर हम सब लोग एसएलएम कितना होता है 5 या 6 साल में एक बार हम लोग लिखते हैं है ना. बाकी तो सब हम अदर मेटेरियल्स करते हैं. हमारे जो डे टू डे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है हम लोग ऐसे करते हैं. एसएलएम सिर्फ 5 या 6 साल में एक बार लिखते हैं और उसको लेके हम लोग पूरा का पूरा जिंदगी बिता देते हैं. लैब बेस्ड प्रैक्टिस, लैब बेस्ड प्रैक्टिस में हम लोग क्या करते हैं जो साइंस के सब्जेक्ट है हमारे यहाँ पर क्या है ओपन यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट सब स्टूडेंट लैब में आते हैं क्या. सेंट्रलाइज सिस्टम है, जो जो कॉलेज में लैब उसको रहता है हम लोग बोलते हैं वही स्टार्ट सेंटर को कि आप लैब आप यूज कर दो इसमें उसका सेशन हम लोग क्रिएट करके देते हैं वो सेशन में लैब बेस्ड प्रैक्टिस करके और उसको फैसिलिटेट करके देते हैं. इसके लिए कुछ अमाउंट सपोर्टिव अमाउंट हम लोग दे देते हैं स्टार्ट से इससे वो चलता है कि स्टूडेंट्स को हमारा है तो हमको सिखाना है. हम लोग जैसे अपने बच्चों को सिखाएंगे और भी बच्चे को उतना अच्छे से सिखाएंगे तो ये डुअल मेंटेलिटी हो जाता है. इसलिए उन लोगों से सपोर्ट लीजिए जो यहाँ पर नहीं आ सकते उन लोगों के पास वो नोडल पॉइंट रहे मगर फ्रॉम आवर पर्सपेक्टिव अ वीडियो मस्ट बी देयर व्हिच इज लाइक अ सिमुलेशन. हम लोग जब काम करते हैं उसको रिकॉर्ड करो रिकॉर्ड करके आप लोग वो एक अच्छा लैब बेस्ड प्रैक्टिस हो जाता है. फॉर द कंप्यूटर पीपल सर यू कैन टेक अ रिकॉर्डिंग ऑफ स्क्रीनशॉट एंड हमारे स्क्रीन कैप्चरिंग सॉफ्टवेयर बहुत सारे हैं अवेलेबल.
फिर कैप्चरिंग सॉफ्टवेयर से आप क्राइटेरिया को निकाल सकते हो। या तो उन लोग जब ये हमारे यहाँ पर जो ऑनलाइन क्लासेस होता है सब रिकॉर्ड होता है, वो ये ऑनलाइन क्लासेस को वो रिकॉर्डिंग थोड़ा सा एडिट करने के बाद, क्योंकि मैं जैसे यहाँ पर भी डांटती हूँ वहाँ पर भी डांटती हूँ ऑनलाइन क्लासेस में भी डांटती हूँ स्टूडेंट्स, तो वो सब थोड़ा एडिट करके फिर उनको अपलोड कर देते हैं। या तो स्टूडेंट्स दे आर वेरी क्लेवर क्लेवर देन अस आल्सो, वो लोग मोबाइल पर स्क्रीन कैप्चर करके उसको रिकॉर्ड करके वो भी अपना पेज में अपलोड कर देता है। मुझे लगता है 70 साल मैंने काम कर लिया है। तो फ्रंट एंड है,
आप लोग जानना तो चाहोगे कि हम लोग खुद का कंटेंट कैसे अपलोड करें. सो फॉर दैट यू हैव टू जस्ट लॉग इन. ये लॉग इन का पासवर्ड एंड ये तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर है वही सिर्फ पा सकता है. और जो थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस जो करता है उसके पास रहता है, क्योंकि बाकी को अगर अपलोड कर सकते हैं तो उसको क्रैश भी कर सकता है. Yeah.
जो बोला अभी ये माइक छोड़ के बोला सुना दिया लास्ट में मैडम जो भी जितना भी ऑल ओवर द वर्ल्ड
लिनक्स इज अ कर्नल, वो बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं या ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, वो वहां पर उसको वो सॉफ्टवेयर को जो प्रॉब्लम आता है, एरर आता है, फिक्स जो बग, वो फिक्स करने के लिए कोई अपॉइंटेड नहीं रहता। हमको जब प्रॉब्लम होता है, जस्ट वो प्रॉब्लम को कॉपी पेस्ट करके उस कम्युनिटी में मैं डाल देती हूँ, need to fix this problem or need to fix this problem. Believe me, more than 20 to 25 people, वो लोग सब अपने हिसाब से उसमें प्रॉब्लम का सॉल्यूशन डालते रहते हैं। ओपन आप जब बोल रहे थे ना सर कि कहीं पर इंडेक्स करने के लिए जाना पड़ता है, ओपन कम्युनिटी में, ओपन एक्सेस कम्युनिटी में एक्चुअली कोई भी ऐसा नहीं होता है जिसका कोई पर्सनल इंटरेस्ट हो कि उसको पुश करें। We have the community to do. We have to push them. उसके लिए हमको push करना पड़ता है। तो such kind of mechanism is present in the open community. तो ये बात जल्दी से fix हो जाता है on the same way. जैसे requirements ये जो beta version निकलते हैं ना यहाँ पर, वो उसमें भी आप अगर कोई भी open source software में जाओ, बहुत सारे version आते हैं। जैसे मान Ubuntu को, Ubuntu का देखना आप, उसका जो edition निकलता है, हर वक्त उसका version क्या होता है? 10.04, 10.10, 12.04, 10.10 और उसका अल्फा वर्शन आएगा अक्टूबर में। वो फिक्स होने के बाद फिर उसका एक स्टेबल रिलीज लेके निकलता है। तो हम लोग स्टेबल रिलीज यूज करते हैं क्योंकि वो बॉक्स फिक्स करके एरर फ्री करके दिया जाता है। So it is in built, yeah. And the type you have to select the type. वो ही तो actual database में उसको देगा. You have to select here whether it is item, book, or journal, or man, or musical thing. But so yes, क्योंकि this is the place you are actually introducing your own system. हमारे घर के अगर कोई है या आप कहीं जानते हैं तो कोई भी है तो हम लोग किसी इंट्रोड्यूस कराते हैं उसको, अच्छे अच्छे बात भेजे करते ना, अगर उसको हम पसंद करते हैं, अगर पसंद नहीं करते हैं उतना ही बुराई करते हैं कि वो भी ना पसंद करते हैं। एनीवे, सो दिस इज द प्लेस कि यू आर इंट्रोड्यूसिंग योर वर्क टू द वर्ल्ड, इसलिए इसको हम लोगों को लिख के देना पड़ता है। एंड दिस इज द लैंग्वेज, हमने बोला बाइलिंगुअल हम यूज करते हैं, बाइलिंगुअल हम लोग यूज करते हैं, मगर यूनिकोड कंबाइंड होना चाहिए क्योंकि अगर हम हमारे यूनिवर्सिटी में जैसे ये डेटाबेस है, अगर मैं ये वाला डेटाबेस किसी और यूनिवर्सिटी के भी उससे कि हम लोग आपके यूनिवर्सिटी के डेटाबेस और हमारे यूनिवर्सिटी के डेटाबेस एक ही प्लेटफॉर्म में यूज करना चाहते हैं, अगर उसका अगर हिंदी हो जाए या संस्कृत हो जाए या उर्दू में आ जाए, सो दैट इट कैन बी रिलीज और इट कैन बी आइडेंटिफाइड विद द लैंग्वेज, वो फॉन्ट होना चाहिए और उसमें डिक्लेरेशन आप दे रहे हो कि ये दिस मेटेरियल इज अवेलेबल इन दिस लैंग्वेज। हम लोग जर्नल जो सिलेक्ट करते हैं आपके, हम लोग लैंग्वेज से सिलेक्ट करते हैं ना, फ्रेंच, रूस, जर्मन, चाइना के बहुत सारे पेपर्स होते हैं, साइंटिफिक पेपर्स। सबसे ज़्यादा आर एन डी कहाँ होते हैं जानते हो? इसका रैंकिंग लिस्ट एज पर द वीपो रैंकिंग लिस्ट सबसे ज़्यादा 2021 में रिसर्च एंड डेवलपमेंट में रजिस्टर्ड पेटेंट एंड अदर ट्रेड डिजाइन एक्सेस में मिला स्विट्जरलैंड एज पर द रैंकिंग लिस्ट ऑफ वीपो। वो वीपो हर साल में एक बार करके कोशिश करता है आरएनडी पेटेंट ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के अंदर जो जो काम आता है उसका एक रैंक लिस्ट बनाने के लिए, एज पर द रैंकिंग ऑफ एज पर द क्वेश्चन सर इंडिया का पोजीशन भी क्या है चाहते हैं 48 2016 में 60 था
इतना ज्यादा वैक्सीन या पैथोजेंस के ऊपर हुआ है कि वो घर के बॉडी आई है, एज हो गया है, अच्छा ही है. सो आई वी हैव टू बी क्लियर द लैंग्वेज. तो मुझे थोड़ा सा इसको ऐड करना पड़ेगा नेक्स्ट में जाने के लिए. तो मैं बहुत ही कम डेटा इसमें डाल रही हूँ. डिजिटल इंडिया में अपडेट करने के लिए
अपनाना पड़ता है. डिस्क्राइब देन अपलोड. डिस्क्रिप्शन मीन फर्स्ट लेवल डिस्क्रिप्शन, सेकेंड लेवल डिस्क्रिप्शन, टू डिस्क्रिप्शन टैब इज देयर. तो फर्स्ट लेवल सेकेंड लेवल देन इसमें आता है अपलोड. आप अपलोड करके उसको वेरीफाई करेगा. मैंने जो बार बार बोल रही हूँ कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है उस वो वेरीफाई होगा, वो वेरीफाई करके देगा इट इज रेडी टू पब्लिश. वो अगर आपको वेरीफाई करके एक्सेप्ट करता है फिर आपको जाके लाइसेंस देना. क्योंकि देखिए ये वेरिफिकेशन के टाइम से ही एडमिनिस्ट्रेशन लेवल आ गया. और सॉफ्टवेयर में हर एक अलग अलग यूजर को अलग अलग परमिशन दिया जाता है कि आप सिर्फ अपलोड करो, आपको एडिटर आप उसको वेरीफाई करो, आपको फ्रॉम द यूनिवर्सिटी एप्लीकेशन डिपार्टमेंट यू विल गिविंग द लाइसेंस टू द पर्टिकुलर. ये देने के बाद ये सॉफ्टवेयर का
ये नहीं था, स्पेसिफिकेशन नहीं था, मगर मुझे अच्छा लगता है शेयर करने में, तो मैं इसको डाल दिया इसमें। ये भी एम्बेडेड होता है, वो भी ओपन सोर्स का एक मॉड्यूल होता है, वो मॉड्यूल जस्ट चाम की तरह हम लोग लेते हैं और थोड़ा सा डिपेंडेंसीज देख के उसको एक साथ रन कराने की कोशिश करते हैं। तो ये भी कॉन्टेक्स्टुअलाइजेशन तो है, एडिशन तो है, एडिटिंग करके कॉन्टेक्स्टुअलाइज करके इसको हमने किया। और फिर इसको ये देखिए, तो एलिस्ट्रेटर का हो गया है। और फिर इसमें आप दिस इज ओडिशा स्टेट ऑफ यूनिवर्सिटी, ओडिशा स्टेट ऑफ यूनिवर्सिटी उसका जो वो ये रिपोजिटरी देखिए, ये ज्ञानागार इन लोगों के जो सेग्रीगेशन है, ये इसमें लर्निंग मटेरियल वीडियो लेक्चर एंड ऑडियो स्टेशन ऐसे करके दिया उसका। और एक मैं आपको दिखा रही हूँ, दैट इज बांग्लादेश ओपन यूनिवर्सिटी, उन लोगों का भी है बांग्लादेश ओपन यूनिवर्सिटी का वो ये देखिए, दिस वन वो ये रिपोजिटरी। देखो अगर एलएसओई में वो जो ओईआर रिपोजिटरी है उसका मैनुअल भी वहाँ पर है, हाउ टू यूज, सिर्फ रिपोजिटरी रहने से नहीं चलेगा, हम लोग जानते हैं, हम लोगों को पता चल गया कैसे ढूंढे तो हम लोग ढूंढ लिए, मगर अब देखिए यहाँ पर पूरा सेग्रीगेट करके लिख के रखा है हमने। कौन सा पेज में क्या क्या है, इसके बाद वो ये रिपोजिटरी क्या है, उसके बाद उसमें डाला गया है कि कैसे आप यूज कर सकते हो, कहाँ से लिंक ले सकते हो। इट शुड बी इन अ कैची एंड इन अ अट्रैक्टिव वे कि स्टूडेंट्स उसको देख के यूज करें। वो द स्नैप्स देखिए, यहाँ पर स्नैप्स देखे और उसने स्केलेटन हमको मिल जाता है। तो दिस इज द नेचुरली
को वो डाउनलोडेबल फॉर्मेट में आ जाए. सो नाउ यू हैव इंस्टेंस इन योर हैंड एंड सो दिस इज अ फॉर्मल इंटरव्यू. इतना ही तक मुझे बोलना था आप लोगों को रिगार्डिंग हो गया, मैं इतना ही तक जानती थी. तो इसमें ही आपको थोड़ा बहुत अपने तरीके से ऐड करके, अपने तरीके से करके एक्सप्लोर करके, क्योंकि दिस इज द बेसिक, दिस इज इट नॉट एंडिंग, दिस इज द बिगिनिंग ऑफ योर जर्नी, दिस इज द बिगिनिंग ऑफ योर जर्नी. आपको इसको एक्सप्लोर करना पड़ेगा इन ईच एंड एवरी पॉइंट. मेक इट हैबिट कि आज पूरे दिन में मैं अगर कुछ रिसोर्स ढूंढने की कोशिश करूंगी तो इट मैज बी इन नहीं मिल रहे तब जाएंगे ना आपके यहाँ पर. कौन कौन सा चैनल है आप लोग लेते हो आप इससे सब्सक्रिप्शन के अनुसार? और अपना रिसोर्सेज भी बहुत कम है, रिसोर्सेज भी बहुत कम, बहुत ही कम. इसमें तो एकेडमिशियंस एक्चुअली रिसर्च क्या करेंगे, पढ़ाई लिखाई भी नहीं होगा. तो ये लैकुना आप लोग कम कर सकते हो, हेल्प का बोर्ड में एक्सेस ये भी कर सकते हो. आप डिफरेंट काइंड ऑफ आपका जो यूएन रिपोजिटरी का पेज तैयार होने वाला है वो आप अपना लाइब्रेरी पेज में भी डाल दो. उसके लिए ओपन एक्सेस रिपोजिटरी के लिए वो अगर ओपन एक्सेस जर्नल ऐसा कुछ यूज करता है उसका भी लिंक दे दो. तो इससे क्या है, विजिबिलिटी बढ़ेगा आपका, विजिट ऑफ द पेजेस जो नेट को भी शो करना है. कुछ कुछ काम करने के लिए नहीं होता, दिखाने के लिए होता है ना. तो ये दिखाने वाला पेज भी होना चाहिए. जैसे हम लोगों को विजिबिलिटी लगता है कोई हमें विजिबिलिटी कितना है, तो हम लोगों ने वो एनालिटिक्स डाल दिया. ठीक है, थैंक यू. आप लोगों के सबके पास पहले तो थ्री थिंग्स इज देयर. वन, आई हैव शेयर्ड अ लॉट ऑफ रिसोर्सेज विद यू पीपल वाया व्हाट्सएप ग्रुप एंड वाया द हैंड आउट. वो हैंड आउट पीडीएफ है मगर उसमें अगर डबल क्लिक करोगे तो वो लिंक ओपन हो जाएगा. आपने शायद देखा नहीं होगा, घर भी जाओगे अगर देखोगे वो हैंड आउट पे भी सब लिंक दिया गया है. यू हैव टू क्लिक ऑन द लिंक एंड यू विल रीच टू द रिसर्च सपोर्टिंग सब ये वीडियो ऑडियो सब है. उसमें ऑडियो कम है, ऑडियो का ज़्यादा ज़रूरत नहीं होता है, वीडियो एंड पीडीएफ मटेरियल ज़्यादा है वो आप देख सकते हो. एंड सेकेंड थिंग, थैंक्स टू यू फॉर द प्री वर्कशॉप सर्वे रिपोर्ट. 44 पार्टिसिपेंट्स आर अटेंडिंग दिस वर्कशॉप बट कल रात तक 41 पार्टिसिपेंट दे हैव फिल्ड द फॉर्म. बट कल रात ही मैंने उसको क्लोज कर दिया था क्योंकि अभी मुझे फीडबैक चाहिए. वर्कशॉप तो हो गया तो प्री वर्कशॉप एक्सपेक्टेशन लेके मुझे अभी कुछ करना नहीं है. सो मैंने उसको क्लोज कर दिया, अभी उसमें कोई लिंक अप नहीं जाएगा, कोई रिस्पॉन्स नहीं जाएगा. सो नाउ यू हैव योर फीडबैक लिंक इन योर व्हाट्सएप ग्रुप, सबमिट कर दीजिए सब. मुझे 44 की 44 ही चाहिए. एंड क्विज, क्विज का लिंक मैंने डाला है. बहुत सारे ने क्विज को अटेंड भी किया है, किसी को 2 नंबर भी मिला है, किसी को 20 नंबर भी मिला है, किसी को 18 भी मिला है. कई कई लोगों ने जैसे मैंने बोला एक ही मेल आईडी से एक ही रिस्पॉन्स आएंगे तो किसी ने 2 मेल आईडी से 2 रिस्पॉन्स भेज दिया. थैंक यू फॉर दैट ऑल्सो. तो वो क्विज भी आप प्लीज अभी 11:30 within 11:45 ये दोनों काम कर दीजिए. सो यू कैन रैप अप दिस एंड टेल अस ओवर टू मॉडरेटर.
सब जितने पार्टिसिपेंट हैं हम सब लोग मिलकर फोटोग्राफ करें, तो हम सब लोग रिफ्रेश होते हुए उनसे अपने फोटोग्राफ के लिए एकत्रित होंगे। 10 मिनट में करके स्वयं पहुँच जाए, ये इधर उधर रोक करेंगे तो थोड़ा मुश्किल होगा। इसके बाद वो फोटोग्राफ होने के बाद हम लोग 10 मिनट के अंदर, यानी 10 मिनट हम लोग उस फोटोग्राफ में लगा लेते हैं, 10 मिनट के टोटल 20 मिनट के बाद हम लोग एकदम पॉजिटिवली यहाँ एकत्रित हो जाएंगे। धन्यवाद। 11:45 तक हम लोग रहेंगे। इस वेलिडेटरी फंक्शन में मंच पर आसीन मैडम स्पीकर और जो ट्रेनर भी थे हमारे डॉक्टर भंडोली राव जी, सिका के डिप्टी डायरेक्टर डॉक्टर प्रोफेसर संतोषा कुमार सर तथा आप सभी पार्टिसिपेंट्स, मैं सर्वप्रथम डॉक्टर जे पी यादव सर से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो आ जाए और मैडम का स्वागत उनके द्वारा करेंगे। हमारे इतने कुलीग इस 3 दिनों में आप निश्चित रूप से सुबह से शाम तक थके जरूर होंगे। ओपन एजुकेशनल रिसोर्स के संबंध में मैं आभारी हूँ मैडम का, जो आई इतनी दूर से और हमारे लिए खासकर, क्योंकि OIR पॉलिसी हमारे विश्वविद्यालय में बड़ा प्रारंभिक अवस्था है अभी, तो निश्चित रूप से अभी कठिनाई आ रही होगी, लेकिन हमारी पॉलिसी बनी हुई है और इससे हम लोग काम कर रहे हैं, उसी का एक पार्ट है ये। और निश्चित रूप से हमें जितने यहाँ फैकल्टी मेम्बर हैं हमारे लिए, उनको निश्चित रूप से फायदा मिलेगा और इन 3 दिनों में जो भी आप लोगों ने कहा सीखा होगा, इससे विश्वविद्यालय को आगे क्या लाभ होगा और उस पर हम लोग आगे कैसे बढ़ेंगे, आने वाली जो समय है इसी पे है। ओपन एजुकेशन रिसोर्स पे इस पर बहुत जोर है, UGC का भी और शासन का भी, और ओपन डिस्टेंस में इस बात का बड़ा महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण है वो, कि इस चीज़ को हम अपने इस तरह विश्वविद्यालय में एसएलएम के रूप में कैसे लागू करें, कैसे इसको डेवलप करें। और मुख्य रूप से मैडम ने पहले दिन मेरी उपस्थितता यहाँ पे मैडम ने शुरुआत करी, आप लोगों को बताया ढेर सारी चीज़ें जो भी हम बीच में उपस्थित नहीं थे, तो मैडम का मैं आभारी हूँ कि आप आई इतनी दूर से और हम सभी को जितने थे जितने हमारे मेम्बर हैं आपने उनको प्रशिक्षित किया। और मैं मुख्य रूप से अपने एस्टेल लाइब्रेरियन हमारे मौर्या जी का आभारी हूँ कि उन्होंने कार्यक्रम का संयोजन इतने अच्छे तरीके से किया और उनकी पूरी टीम इन 3 दिनों में लगी रही और प्रत्येक एक एक जितने भी हमारे टीचर हैं सबके बारे में उन्होंने व्यक्तिगत रूप से मौर्या जी ने उस पर ध्यान दिया और विश्वविद्यालय से जो भी सहयोग रहा, चूंकि सीका का एक कार्यक्रम था, चूंकि डायरेक्टर हमारे इस समय छुट्टी पे हैं अस्पष्टता से, मुख्य रूप से सीका एक कार्यक्रम था, तो मैं मौर्या जी के आभारी हूँ कि सीका की तरफ से इन्होंने इस कार्यक्रम को आयोजन किया और बहुत ही मेहनत से एक एक चीज के बिंदुओं को, तो मैं इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ मौर्या जी को, उनकी पूरी टीम को, अपने जितने हमारे प्रोफेसर इससे जुड़े हुए हैं, हमारे जो असिस्टेंट प्रोफेसर जुड़े हुए हैं, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं चाहूँगा कि आप लोग जो भी इसमें सीखे हैं और इस पर प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं, इसको आगे कैसे अपने डेवलप करें इस पॉलिसी को और अच्छे तरीके से, और अपने स्कूल में अपने सब्जेक्ट में, मैं यही चाहता हूं कि आप लोग इस पर और भी आगे काम करें। बहुत बहुत धन्यवाद। इसके पश्चात जैसे कि हमारी एक संस्कृति है और समृद्ध परंपरा है, अतिथि देवो भव, भले ही मैडम यहाँ ट्रेनर के तौर पर थी उनको सिखा रहे थे, फिर भी वो अतिथि थी और सोशल पर जाते जाते विश्वविद्यालय की तरफ से उनका सम्मान हम करेंगे। इसके लिए मैं डॉक्टर राजे मौर्या से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी आ जाएँ। डॉक्टर संतोषा सर सर्वप्रथम सवाल द्वारा तो आप सम्मान करेंगे। डॉक्टर संतोषा सर सवाल के साथ साथ एक तुलसी का पौधा भी
जैसे उनका सम्मान किया। कुछ पार्टिसिपेंट्स हमारे हमारे भी सारे पार्टिसिपेंट्स हैं और ये तीन दिन तक वर्कशॉप चली, सभी लोग रहे, एक्चुअली पार्टिसिपेशन किया, तो फिर भी कुछ ऐसे चीज़ें रह जाती हैं। तो पार्टिसिपेंट्स का अनुभव, ऐसे व्यक्ति जो आना चाहते हो अच्छा थे। आ जाइए आ जाइए, और भी जिसको बोलना हो तैयार रहेंगे, दो तीन लोग। जैसे मैं क्या है कि अभी जैसे मैं गया तो वहाँ पे
पर्सनल व्यू में भी अगर देखें तो हमारे पर्सनल जो प्रोफाइल है उसके लिए भी बहुत ही हैरान होगा। तो मेरा पहले का मेरा मतलब मैम यहाँ पे कि प्रेजेंटेशन को आपने दिया और ठीक है आपने आपने अच्छे से ट्रीट किया हम लोग कह रहे मतलब बीइंग ए टीचर बट यहाँ पे हम लोग एज ए स्टूडेंट बैठे रहे और आपने एक टीचर और एक स्टूडेंट दोनों को एज ए कस्टमर को देखा है और ये बहुत ही अच्छा स्टेप रहा है। लेकिन मेरा ये कहने का मतलब ये था कि मैम क्यूटिकल तो आप करती हैं अच्छे से लेकिन एंड ऑन पेटिकल भी समय समय पर होते रहना उससे क्या होता है जैसे आपने लोगों को बताया हमने सुना लेकिन देखो अगर हम उसको एक्सरसाइज नहीं करते तो वो सब बेनिफिट हालांकि कल का भी पार्टिसिपेशन रहा मुझे लगता है कि आधे घंटे का सेशन रहा इसमें हमने मुझे मेरे को तो व्यू आता रहा था कि मैं ऐसे कर सकता हूँ मैं कर सकता हूँ लेकिन मैंने आपको रिवर्ट बता दिया कि मैम एक ड्रॉ आपको बता देंगे अगर आप उसको ड्रॉ बताएंगे तो हम उस पर काम करने के लिए ज़्यादा एक्टिव होंगे इवन ठीक है वो हमने कई महीने से आप हमारे सीनियर ने ड्रॉ ऑपरेट किया चीज़ों को मैं समझाऊँ उसको हम लोगों ने प्रिंट आउट मतलब पॉइंट आउट करके उसको रिजेक्ट तो कर दिया लेकिन मेरा ये कहना है कि एक मैनुअल टोटली मैनुअल जब आप कहीं भी कॉन्फ्रेंस या इधर व्हाट्सएप और भर्ती कराती हैं तो एक आपका जो भी सेशन है कि ठीक है आप अपना जो भी हुआ दीजिए उसके बाद एक बार जाते जाते टोटल एक समराइज वे में आपका ये उसको रिप्रेजेंट करें तो ये बहुत बहुत धन्यवाद है आपको बोलने का मौका दिया गया। और अब पार्टिसिपेंट्स के स्पीचेस के बाद मैं फॉर्मली वोट ऑफ थैंक्स के लिए रिक्वेस्ट करता हूँ डॉक्टर राजेंद्र मौर्य और धन्यवाद नमस्कार। सबसे बढ़िया तो ये लगा कि दो समय बाद हम सब लोग एक साथ बैठे यहाँ पे मिल के काम किया तो इस चीज़ की बहुत ज़्यादा दिलचस्प महसूस कि प्रतिभाएँ रहती हैं लेकिन एक दूसरे को जानते नहीं अलग अलग डिपार्टमेंट्स रहते हैं तो जिस तरीके के अगर बीच बीच में हम लोग अपने से भी करके और अपनी याद को एक दूसरे को बता के आगे बढ़ा सकते हैं। दूसरी चीज़ मेरे समझ में आ रही है कि एक नई दिशा की तरफ पूरा देश जा रहा है पूरा विश्व जा रहा है कि धीरे धीरे सब कुछ ऑनलाइन मोड में चला जा रहा है। एक समय पढ़ाई करने के बाद हम लोगों को पढ़ने लिखने का मन नहीं करता मेरा तो योग है इसलिए कभी पढ़ाई लिखाई कभी नहीं भूलते तो नहीं पढ़ते रहे तो बहुत चीज़ें तो ना कंप्यूटर बहुत अच्छे से आता है ना इंग्लिश आती लेकिन समझ में ये आ रहा है कि अगर हम अपने को अपडेट नहीं कर रहे हैं तो फिर आगे चलना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि सब कुछ ऑनलाइन हो जाएगा तो जो जिसके पास जाना चाहेगा वो किसी भी यूनिवर्सिटी में जा सकता है अगर हम अपडेट नहीं रहते हैं तो चीज़ों में हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। निश्चित रूप से बहुत से ऐसी चीज़ें पड़ी हुई हैं पेपर देख ये सारी चीज़ों के बारे में पता नहीं था लेकिन देखें तो योग के भी कोर्सेज हैं वहाँ पर बहुत अच्छा अच्छा मैनुअल पढ़ा हुआ मतलब आपने कुछ करा बैठे इतने अच्छे स्लेब में वहाँ पर वीडियो भी बहुत अच्छी लगी तो हमने उनको सेलेक्ट करके कैसे इसको अपने विश्वविद्यालय में अप्लाई करते हुए सही तरीके से कैसे और मैडम का जो अपने कोर्स पे अपने पे इतनी अच्छी पकड़ है तो हमें भी लगा कि हम भी अपने विषय को खुद अच्छे से पढ़ेंगे और इसी तरीके से आगे प्रेजेंट कर सके तो अच्छा रहेगा। सबको धन्यवाद बहुत अच्छा मोदी जी ने खाना खिलाया तो ये बहुत अच्छा लगा। धन्यवाद रघु जी अभी की कोई और अगर हो तो आ जाए बोलना चाह रहा हूँ कि अपने अनुभव शेयर करता हूँ आ सकते हैं सर सरपंच की है डॉक्टर संजय सिंह सरकार सब पहचान लाने वाले कुछ ये था कि मन में क्या बोले थे तीन दिन जो एक्टिवेशन रहा हमारा पार्टिसिपेशन इसमें हम 100% तो नहीं कर सकते कि एक्टिव थे तो बीच बीच में बैठा इतने के साथ हुआ बहुत ही हुआ था क्लास के बैठना और शिक्षकों के बीच में जब शिक्षक का लेक्चर होते रहे इंटरेस्टिंग अगर नहीं है तभी हम लोग ज्वाइन होते थे और अगर इंटरेस्टिंग है तो कोई बात नहीं लेकिन अगर होते तो अगर पीछे बैठे हैं तो कुछ कभी हो जाती थी सॉरी फॉर दैट तो मैडम हम पीछे होकर भी दिख जाते थे ये बात गलत थी लेकिन जो वैल्यू हमें जो मिला हम नहीं करते क्योंकि 100% मैंने पाया लेकिन जो मिला वो मेरे लिए गया हम लोग सर्च करते थे डायरेक्टली कुछ भी होता था मैडम ने सिखाया नहीं हम डायरेक्ट क्यों जाए गूगल पे बहुत सारे सर्च इंजन हमें मैडम के माध्यम से मिला
जाना और कहाँ की बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ से हम लोग ले सकते हैं। ये नहीं कह सकता कि ओईआर के बारे में बहुत सारी चीज़ें मैंने जान लिया, लेकिन एक बेसिक जो हमें मिलना चाहिए था वो मिला और शायद अब काम है कि हम उसको कितना यूटिलाइज कर पाते हैं अपनी लाइफ में, और ये सही बात है। और जो अभी सर ने अभी बोला कि हम अगर इसको प्रैक्टिस में आए रहे तो सही है, अगर हम फिर से वही डायरेक्ट उड़ते रहे तो शायद जो बताया मैडम का तो वो तो बेकार हो गया, लेकिन हम चाहेंगे कि एक ऐसे ही कुछ अबू भक्त साहब जो अभी मेरा मैम ने भी बोला कि 7 days कि अगर ऐसे जाते चलिए तो शायद हम और रहता है। और एक बार फिर से सॉरी लेकिन आपकी डिसिप्लिन जो हम बोलना चाहते थे कि क्यों याद आया था, मैडम बहुत ही डिसिप्लिन थी, एक ज़्यादा हमें डांट भी नहीं था, ये ज़्यादा अच्छा लगा। संजय सिंह जी, अब मुझे लगता है कि पार्टिसिपेंट समाप्त हो गए हैं तो अभी भी आए, अदरवाइज मैं चुनाव दिनों पहले आपको आमंत्रित करता हूँ कि वो आए और उसकी दिनी दिन उसी कार्यशाला में समापन कर सकता हूँ। थैंक्स।
आप लोगों ने बोला था वेरी अवर एंड नो हाउ दे कैन बी यूज दैट इज ऑल्सो बीन इंक्रीज फ्रॉम 24 to 28.2%. This is the achievement of this workshop. And then thanks to you all for your really active and efficient participation. जो भी this is the scenario. एक जगह हम लोग आते हैं, discussion होता है, interactive session. आप खुद बोलोगे, हम भी बोलेंगे. रास्ते में हम जो लोग जब जाते हैं, वहाँ पर कितने बार ठोकर का तो याद नहीं रहता है. पहुँचे कि नहीं, ये this is the matter. तो ये we achieved that objective or goal of this workshop. तो ये है. और बाकी आप लोगों ने जैसे बोला था, देखिए आपके जो प्रीवियस जो यह पर था कि डू यू मेक योर टीचिंग लर्निंग मटेरियल अवेलेबल ऑन पब्लिक डोमेन फॉर अदर टू शेयर, 50% ने बोला था यस, 29.3% ने बोला था मेबी हाँ कर सकते हैं, कर नहीं भी सकते हैं, और 19.5% बोला था नहीं. नाउ सी द रिजल्ट, 100% बोल रहे हैं हम लोग शेयर करेंगे. सो आई हैव ट्रांसमिटेड माई थॉट्स एंड व्यूज इन योर माइंड. सो दिस इज द अचीवमेंट. थैंक्स फॉर दैट. थैंक यू वेरी मच. दिस वाज अ फॉर्म ऑफ द टाइप्स फॉर दिस 3 डेज वर्कशॉप. आप सभी लोगों ने, कोई सीनियर है, कोई हमारे बड़े भी हैं,
थे, जूनियर भी थे हमारे साथ के लोग भी। हो सकता है कुछ ऐसी बीच में बातें आई हो, मैंने भी कोई अटेंडेंस लेने के मामले में, ऐसी कोई चीजों के मामले में थोड़ी सी अनुशासन पत्रता करने के क्रम में स्ट्रिक्ट दिखाई होगी, हो सकता है किसी को हट किया हो, लेकिन फिर भी किसी ने, एक भी व्यक्ति ने इस चीज को मुझे महसूस नहीं कराया और ये मेरे लिए बहुत अंदर से फीलिंग ऐसी आ रही है, पॉजिटिव फीलिंग, कि मैं उसको शब्द नहीं दे पा रहा। इस सब के लिए आप सबका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत कार्यक्रम सफल हो रहा है ये आप बता रहे हैं। इसके पीछे लंबी चौड़ी टीम लगी हुई है, बिना उनका नाम लिए शायद मैं कंप्लीट न कर पाऊं। उनका धन्यवाद। डॉक्टर सर्वेश इसमें लगे रहे, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर राजेश गौतम जी, डॉक्टर धर्मजीत जी, डॉक्टर दिनेश गुप्ता जी, ये सब ऐसे, मैं तो ठीक है विजुअल था, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर था, लेकिन ये लोग ऐसे लोग रहे जिन्होंने, मैंने जैसे कि एक बार कहा नहीं और वो आप मोटरसाइकिल लेकर के या अपनी कार लेकर पहुंच गए। डॉक्टर आर पी सिंह जी भी, हमने एक बार कहा कि सर ये करना है, तुरंत दौड़ के मेरे सर मैं कंप्लीट करता हूँ। सीता की पूरी टीम संजय प्रकाश जी से लेकर के लाइब्रेरी में अखिलेश सैमसन जो, डॉक्टर सोनी मिश्रा हमारा चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, सारे लोग इस तरीके से लगे रहे कि जैसे उनके अपने घर का कार्यक्रम। मीडिया की तरफ से भी हमें खूब सपोर्ट मिला, मीडिया में भी अच्छी कवरेज आई। डॉक्टर गौरव संकल्प और डॉक्टर अमित मिश्रा जी को, सॉरी यदि आपके नाम में कोई मिस्टेक हो रही है, विशेष सहयोग मिला, आपका भी बहुत बहुत आभार। इसके साथ ही साथ डॉक्टर ज्ञान प्रकाश हमारे साथ हमेशा नहीं खड़े होते, तो शायद मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ इस चीज को पूरा नहीं कर पाता, जो तो धन्यवाद आपको करना होगा। अंत में टेक्निकल टीम हमारी जो लगी रही कि हमें इंटरनेट सप्लाई और विद्युत आवाज आप जी, इसमें कुछ हिंड्रेंस जरूर हुआ, लेकिन जब हम कहीं काम करते हैं तो समस्याएं और उसका निराकरण होता है और अल्टीमेट बूथ पर हमारा ध्यान रखता है। अल्टीमेटली हमने अचीव किया, इन सब अचीवमेंट में आप सभी का सहयोग है, और अभी हमने अचीव नहीं किया है इन द कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि हमने पहला स्टेप पूरा किया है। तभी हम लोग पहला स्टेप इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरी डेवलप करने की तरफ बढ़ा रहे हैं, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त की आप सभी लोग इस आशा के साथ, जो कुछ भी हम लोगों ने सीखा है उसको रोज के दैनंदिन कार्यों में, यानी हम लोग जो दिखाने पढ़ाने जैसे हम डेवलप के कार्यों के कार्यों में प्रयोग करते रहेंगे, हैंड साइड प्रैक्टिस करते रहेंगे, आपस में डिस्कस करते रहेंगे। मैडम हमारे साथ इस पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने तक जुड़ी रहेंगी, मैडम भी बीच में आएंगी, तो आप ना सोचे अपने प्रश्न काम करेंगे तो प्रश्न आएगा आपके पास, उस प्रश्न को आप रिकॉर्ड करके रखें, जो आएंगे जो मैं बता दूंगा आप सब पढ़ सकते हैं। मैडम आ गई, अपने सारे डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं। तो इस आशा के साथ और इस विश्वास के साथ कि आप सब लोग ने हमें बहुत सहयोग दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस कार्यक्रम से जुड़े हुए जो जाने अनजाने छूट गया है जिनका नाम, उनके प्रति भी मैं धन्यवाद ज्ञापित करते हुए उनके बाद बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद डॉक्टर रामेंद्र मौर्य जी और डॉक्टर सिंह, बहुत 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 थैंक्स। अब कार्यक्रम समापन जो है, इससे पहले कि हम यहाँ से जाएंगे राष्ट्रगान के लिए अपने नाम कर देंगे।
1 बजे लंच रहेगा अभी यहाँ के बाद, ठीक है? लंच में मिलते हैं भाई।